अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम हो गया सारे भरावां दा फैज़ान इलैक्ट्रॉनिक्स चैनल ते। यह साढ़े कोल आया जी 14 इंच सोनी टीवी। इसनू फॉल्ट ये आ रहा है कि केबल तो लगे हुआ है तो हल्की जी गूंज आ रही है साउंड विच। वो तुहानू सुनाने जनाब। सच में बंद है कि नहीं। चेक करो जी, शोर की आवाज़ आ रही है, इसने विच गूंज आ रही है। गूंज साउंड क्लियर करनी है। ने ये खुफिया बात साउंड नहीं सही किसी इसमें को पैसे दिए। साउंड जनाब इसनू खोलिए, खोल के जिस तरह फॉल्ट चेक करिए तो भरावां नाल शेयर करिए। अस्सलामुअलैकुम जी जनाब, असें 14 इंच सोनी टीवी खोलिया तो इसनू जी मसला आ रहा वो आ रहा इस किट च किसी अलहदा साउंड किट लाई है। इसने आई सी शायद साउंड वाला किसी ने नहीं सी मिले तो साउंड किट ला दी सी। तो हुण इस साउंड किट में चेक करिए भी इसने ग्राम ज़्यादा बन रही कि क्या मसला आ रहा है, फिर तुहानू दसने। सब तो पहला तो इसने ग्राउंड नाल और इसने ग्राम नाल एक डिस्टेंस ला के चेक करने जी उसी 560 हो ला के तो फिर जनाब तो दसने। एक मिनट जी, डिस्टेंस हम पकड़ दियो। डिस्टेंस आ गया जी, और लाने कैमरा मैंने तो फोकस कर यार। ए जी जनाब अस इसमें जो ग्राम आ रहे हैं किटी में जो इनपुट ग्राम लग रहे हैं। इसने ग्राउंड नाल अस इसमें टच कर देने। या जो असें डिस्टेंस ऐड की है, चेक करने कि इस नाल फर्क है या नहीं। आपके ऊपर गिर सकता क्लियर हो गया है और उन्हें बिल्कुल भी वेंटिलेशन नहीं मिल रहा था और उन्हें लगा बिल्कुल जी गूंज आनी है, गूंज खत्म हो गई। थैंक यू जी, सारे भरा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो कैसी लगी है भी दस।